फिरोजपुर का रहने वाला हार्दिक शर्मा। डांस जिस दी रग रग विच बसया है हार्दिक शर्मा। डांस दे जौहर नाल हजारां दिलां ते राज कर रहा है। हार्दिक का कहना है कि वह डांस लई कुछ भी कर सकता है। हार्दिक शर्मा स्कूल का प्लस टू का विद्यार्थी है और साडे लई बड़ी माण वाली गल है कि एक कॉम्पीटिशन अपना टैलेंट बहुत अच्छा विखा रहा है और स्कूल दे विच भी कॉम्पीटिशन दे विच भी इहदा योगदान जिहड़ा सी ओह बड़ा एप्रीशिएबल सीगा और कला कल्चर एक्टिविटीज़ नहीं बल्कि एकेडमिक एक्टिविटीज़ भी इहदा बड़ा अच्छा योगदान रहा और मैनू सारे स्कूल नू स्टाफ नू बच्चों नू फरमान है। मेरा नाम साई कमल है। मेरा कज़न हार्दिक कॉम्पीटिशन में काफ़ी आगे तक गया, ठीक है ना, प्राउड तो हो ही रहा है। साथ में डांस करते थे हम लोग, मतलब बहुत मज़ा आता था। ही कंटिन्यू हिज प्रैक्टिस, तो डेट्स वाई हिज हार्ड वर्क पेज ऑफ एंड काफ़ी प्राउड फील हो रहा है कि भाई अपना और पहुंच गया इतनी ऊपर तक। बाकी बेस्ट ऑफ लक, होप ही विल विन एंड मेक अस मोर प्राउड एंड फैमिली प्राउड हो रहे हैं, हम तो प्राउड हो रहे हैं। बाकी वी ऑल आर फ्रेंड्स, बेस्ट विशेज यार, बेस्ट ऑफ लक। मेरा नाम कार्तिक है और हार्दिक और मैं लगभग 5-6 ईयर्स के साथ हैं। मुझे अभी भी याद है पहली बार जब हम मिले थे तो हार्दिक ने पूछा था कि तुम्हारा फेवरेट एक्टर कौन है डांसर, तो मेरे को याद है इसका आंसर था ऋतिक रोशन। बहुत बड़ा फ़ैन है उनका, बहुत बड़ा। तो हमने कई शो साथ में किए हैं, डांस शो स्कूल में। तो मैं कहना चाहूँगा जितना डांस में को सिखाया इसने सिखाया अब तक, फिर भी कोई बस ने ऐसा कोई ट्यूटर नहीं रखा, लेकिन फिर भी हमने बहुत अच्छे डांस किए हैं। इज़ अ वेरी गुड डांसर, वेरी गुड पर्सन एंड आई मस्ट से दैट ही विल डू समथिंग। ऑल द बेस्ट टू हिम। मिडिल क्लास फैमिली नाल संबंध रखने वाला हार्दिक शर्मा। हार्दिक के पिता
ਰੇਲਵੇ ਵਿੱਚੋਂ ਰਿਟਾਇਰਡ ਹਨ। ਹਾਰਦਿਕ ਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਵੀ ਉਸ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਹਾਈ ਐਵਰੀਵਨ, ਮਾਈ ਨੇਮ ਇਜ਼ ਹਾਰਦਿਕ ਸ਼ਰਮਾ। ਆਈ ਐਮ ਪਲੱਸ ਟੂ ਪਾਸ ਨੋਨ ਮੈਡੀਕਲ ਸਟੂਡੈਂਟ। ਸਿੰਸ ਮਾਈ ਚਾਈਲਡਹੁੱਡ ਆਈ ਲਵ ਡਾਂਸ ਐਂਡ ਇਟ ਵਾਸ ਮਾਈ ਪੈਸ਼ਨ ਦੈਟ ਆਈ ਯੂਸ ਟੂ ਕਾਪੀ ਆਲ ਦ ਫੇਮਸ ਸੈਲੀਬ੍ਰਿਟੀਜ਼ ਲਾਈਕ ਮਾਈਕਲ ਜੈਕਸਨ, ਪ੍ਰਭੂ ਦੇਵਾ ਔਰ ਮਾਈ ਆਈਡਲ ਰਿਤਿਕ ਰੋਸ਼ਨ। ਆਈ ਯੂਸ ਟੂ ਕਾਪੀ ਦੈਮ ਆਲ ਐਂਡ ਇਟ ਵਾਸ ਲਾਈਕ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਇਟ ਵਾਸ ਵੈਰੀ ਡਿਫੀਕਲਟ ਫੋਰ ਮੀ, ਬਟ ਆਈ ਡਿਡਨਟ ਗੇਵ ਅਪ। ਆਈ ਟ੍ਰਾਈਡ ਅਗੇਨ ਐਂਡ ਅਗੇਨ ਐਂਡ ਆਈ ਯੂਸ ਟੂ ਫੋਕਸ ਔਨ ਐਵਰੀ ਮਾਈਨਿਊਟ ਐਂਡ ਮੈਨਿਊਟ ਐਕਸ਼ਨ ਦੇ ਪਰਫੋਰਮ ਐਂਡ ਇਟ ਵਾਸ ਲਾਈਕ ਫਸਟਲੀ ਆਈ ਫੋਲੋਡ ਮਾਈਕਲ ਜੈਕਸਨ ਵੈਨ ਆਈ ਵਾਸ ਅਰਾਊਂਡ 4 or 5 ਐਂਡ ਆਈ ਫਸਟਲੀ ਕਾਪੀਡ ਮੂਨ ਵਾਕ ਐਂਡ ਇਟ ਟੁੱਕ ਮੀ ਅਪਰੋਕਸੀਮੇਟ 2 to 3 ਵੀਕਸ ਟੂ ਕਾਪੀ ਦੈਟ। ਆਈ ਯੂਸ ਟੂ ਸੀ ਇਟ ਇਨ ਸਲੋ ਮੋਸ਼ਨ ਐਂਡ ਫਸਟਲੀ ਇਟ ਵਾਸ ਵੈਰੀ ਡਿਫੀਕਲਟ, ਬਟ ਆਈ ਟਰਾਈਡ ਐਂਡ ਦੇਰ ਵਾਸ ਪਰਸਿਸਟੈਂਸ ਇਨ ਮੀ ਦੈਟ ਕੀਪ ਮੀ ਅਪ ਐਂਡ ਇਨਲਾਈਟਨ ਮੀ, ਸੋ ਵਨ ਡੇ ਆਈ ਅਚੀਵ ਇਟ। ਬਟ ਵੈਨ ਆਈ ਸ਼ੋ ਦੈਮ ਟੂ ਮਾਈ ਮੋਮ ਔਰ ਡੈਡ, ਦੇ ਡਿਡਨਟ ਪੇ ਐਨੀ ਹੀਟ ਟੂ ਇਟ ਫਸਟਲੀ, ਬਟ ਦੇ ਸੈਡ ਯੂ ਜਸਟ ਸਟੱਡੀ ਨਾਓ, ਯੂ ਜਸਟ ਫੋਕਸ ਔਨ ਯੋਰ ਸਟੱਡੀਜ਼। ਸੋ ਆਈ ਫੋਕਸਡ ਬਟ ਆਈ ਨੈਵਰ ਲੈਫ ਡਾਂਸਿੰਗ। ਦੈਨ ਆਈ ਕਾਪੀਡ ਰਿਤਿਕ ਰੋਸ਼ਨ, ਹੀ ਵਾਸ ਮਾਈ ਬੈਸਟ ਪਰਸਨ ਆਈ ਹੈਵ ਐਵਰ ਸੀਨ ਐਂਡ ਫਸਟਲੀ ਇਸ ਫਸਟ ਮੂਵੀ ਕਹੋ ਨਾ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਦੈਨ ਕਹੋ ਨਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਦੇਅਰ ਵਾਸ ਸਟੈਪਸ ਲਾਈਕ ਇਕਬਲ ਕਾ ਜੀਨਾ ਐਂਡ ਦੈਨ ਆਲ ਕਹੋ ਨਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਲਾਈਕ ਸਿਤਾਰੋ ਕੀ ਐਸੇ ਲਾਈਕ, ਸੋ ਆਈ ਕਾਪੀਡ ਦੈਮ ਬਟ ਔਨ ਟੀ ਵੀ ਓਨਲੀ। ਦੈਨ ਆਈ ਥੋਟ ਆਈ ਸ਼ੁੱਡ ਗੋ ਮੋਰ ਵਾਸਟ ਐਂਡ ਵਾਸਟ, ਲਾਈਕ ਆਈ ਹੈਵ ਸੀਨ ਇਨ ਡੀ ਆਈ ਟੀਜ਼ ਔਰ ਨਿਊ ਸ਼ੋਜ਼ ਅਪਕਮਿੰਗ ਇੰਡੀਆ ਫੋਰ ਟੈਲੈਂਟ, ਸੋ ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਕਾਪੀ ਦੈਮ ਆਲ, ਆਈ ਵਾਂਟ ਟੂ ਬੀ ਔਨ ਦੈਟ ਲੈਵਲ। But then I tried to talk to my mom about the academies as I wanted to join them. But in this city, Firozpur, it's not like advanced city. You can say like Chandigarh or Bathinda. So I didn't find a true trainer who can teach me all the right moves. And then I focused. So I focus on myself only by opening YouTube or anything other videos. And then I see various types of dance forms like hip hop breakdance contempt, dubstep, then and many others. I tried to copy them one by one, and then it was my key. I should go to some. I can say that guru. So I finally found one of my guru. He was Jeet, and his co-trainer he was Vijay, and they taught me some basic, which also pamper me and boost me to focus and to be on a right path. Then it was like. I practiced and practiced and all the day, all the night, but everyone say that it's all waste of time. All say that will ke kaam hai, will yaan de kaam hai, karna ki hai, kuch hai ga nahi ande ch, kuch nahi hai. Mummy kehte insecure hai, papa chalo thoda dhyan dete the, but itna nahi dete the, seriously. Meri didi kaafi dete the phir bhi is line mein meri didi ne kaafi meri help ki hai is line mein. आई एडमिट कि उन्होंने मेरे लिए काफ़ी किया, और उसके बाद मैंने फिर उसके बाद मैं आगे बढ़ा, फिर उसके बाद फिर मैंने देखा कि आई शुड ट्राई वंस एज माई प्लस टू वॉज ओवर ऑन द रियलिटी शोज। सो आई परफॉर्म फर्स्टली ऑन DID, बट आई वॉज एलिमिनेटेड एट द 4th राउंड बिफोर द 5th ऑडिशन ऑफ दैट यू कैन से टेलीकास्टेड ऑन TV एंड डांस प्लस आई ट्राइड ऑल्सो बट डिडंट गेट सक्सेसफुल इन दैट as I had no particular trainer at the high level. So then I focused and I saw a pamphlet on my newspaper that it was Kisme Kitna Hai Dam show, and I told my father that I want to go in that show, please I want to go.
ही सेड यस यू कैन ट्राई एंड माय दीदी आल्सो वेंट अलोंग विद मी एंड फर्स्ट राउंड आई क्लियर सेकंड आई क्लियर एंड एज आई क्लियर्ड दे हैड अ होप दैट ही कैन डू इन दैट लाइन सो आई गो एज फार एज आई कैन एंड नाउ आई एम स्टैंडिंग इन क्वार्टर फाइनल सो इट्स ऑल ऑफ दैट इसमें कितना एकदम आई थैंक्स अ लॉट टू दैट शो एंड दे गिव मी अ प्लेटफॉर्म सो आई कुड शो वट आई कैन डू एंड जस्ट गिव मी अ चांस एंड आई विल प्रूव इट टू यू वट कैन आई डू एंड नो वरी वी आई विन और लॉस बट आई विल गिव माई बेस्ट एंड आई विल परफॉर्म एज वेल एज आई विल फोकस एंड आई विल go as far as I can. इसको बचपन से ही डांस का जो मतलब पैशन था इसको कि पैशनेट था कि मैं डांस में जहाँ तक आगे जाऊँ लेकिन इसको मौका नहीं मिला. एक आध बार गया भी है एक जगह दो जगह पे तो लेकिन वहाँ पे भी इसको चांस नहीं मिला. अब इसको चांस मिला है इसमें KKHD में अच्छा प्लेटफॉर्म मिला है तो मैं समझता हूँ कि जितना मैंने तो बचपन से इसको इनकरेज किया. ये डांस तो करता थी काफ़ी फिफ्थ सिक्स से शुरू हुआ स्कूल में भी करता था. कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ा टेंथ तक. वहाँ इसको जो इसके टीचर थे कोरियोग्राफर बना देते थे कि ये डांस वगैरह तैयार कराए और ये सारा कुछ करे. तो घर में मैं इसको ये करता था डांस पर मैं इतनी इनकरेजमेंट नहीं देती थी. मैं कहती थी पहले पढ़ाई बाद में डांस. तो इसलिए मेरे से ये खबर ही रहता है हमेशा कहता आप तो मुझे सपोर्ट ही नहीं करते. बस यही मेरी तरफ से फुल सपोर्ट है इसे. अब जो ये KKHD प्लेटफॉर्म जो इन मिले है उसे मेरे वालों मैक्सिमम इनकरेजमेंट है और मैं चाहूँगा कि अगे तक जाए. और मैं एक गल देखी है KKHD वालों भी मैक्सिमम सपोर्ट है. उन्होंने भी बहुत इनकरेज किया है. फर्स्ट राउंड ऑडिशन में देखा फर्स्ट राउंड सेकंड राउंड थर्ड राउंड मैक्सिमम इनकरेजमेंट और अरेंजमेंट बड़ा अच्छा सी. तो मेरी ये आई विश के मतलब के मैक्सिमम अगे तक जाए. असं इन्होंने गुआढ़ी हैं नज़दीक रेंगे तो इनू शौक बहुत है डांस कर. बस आपका मतलब ये डांस बहुत करता तो इस पास का ध्यान है. असं यही दुआ करते हैं भी बच्चे चलो ये काम मिल जाए आपका तो आपके जरा मन का मतलब शौक पूरा हो जाए. बच्चे ने असं देखा बहुत सोहना डांस किया. बच्चे ने बहुत शौक है डांस कर. बच्चे की इच्छा पूरी हो मतलब शौक का पूरा हो. बच्चे ने बहुत शौक है डांस करन दा. इस पासे दा ध्यान महाराज लाई रखे. मेरा नाम एनी शर्मा है. मैं हार्दिक की छोटी सिस्टर हूँ. मैंने शुरू से इसको हमेशा जब ये कंप्यूटर वगैरह पे जैसे इसने डांस वगैरह इस पर जैसे इसने कोई भी गाना अपने आप इसने स्टेप बनाने अपने आप करना. स्कूल में भी इसने बहुत ज़्यादा जैसे अपने से मतलब बड़े लोगों को मतलब इसने डांस सिखाया है. तो इसको बहुत शौक है शुरू से ही शौक है. मतलब बचपन से इसको शौक है कि मैंने इसी लाइन में जाना है डांस में ही जाना है और डांस इसका पैशन है. और इसको अभी भी जैसे मुझे पूरी उम्मीद है कि आनी तो कल ये आगे जाएगा ही. और जो भी इसने डांस वगैरह करना है इसने अपने आप स्टेप बनाने इसने कभी किसी से सीखा नहीं है. इसने मतलब खुद ही अपने आप ही कर करके ही सीखा है जैसे TV में देख लिया या जैसे अपने आप गाने वगैरह डाउनलोड कर लिए अपने आप स्टेप्स बना लिए. एक मिरर है मिरर के सामने इसने अपने आप को देखना कि मैं सही कर रहा हूँ या गलत कर रहा हूँ अपनी मतलब अपनी गलतियाँ खुद ढूँढनी उसके बाद अगली बार इसने वो गलती दोबारा नहीं करनी एकदम इसने बिल्कुल फिर बाद में अपने आप को परफेक्ट कर लेना. और मेरी तरफ से इसको बहुत ज़्यादा गुड विशेस है कि ये बहुत अच्छा करे. मुझे पूरी उम्मीद है कि आनी तो कल ये बहुत अच्छा करेगा. मेरी सिस्टर बहुत अच्छी है इसने मुझे सपोर्ट काफ़ी किया है. और जब भी मैं डांस करता हूँ इसको इतना टीज़ करता हूँ इसको तंग करता हूँ
जैसे डांस करते जैसे पोछा मार दिया, पोछे को किक कर दिया, डांस करते स्टंट करते टेबल ऐसे उल्टा दिया, चेयर मैंने इधर कर देनी उधर कर देनी, बेचारी फिर सेट करे, फिर मैं खिला दूँ, फिर सेट करे, कभी कंप्लेंट नहीं करती, वो मुझे अच्छा लगा। तो फिर भी मुझे गिल्टी भी महसूस होता है कि मैं ये कर रहा हूँ, पर उसने देखा है कि ये कर सकता है इस लाइन में, तो उसको मेरे से काफ़ी उम्मीदें हैं। और अबाउट माई सिस्टर एंड कि शी इज़ वन ऑफ माई गोल्डन चार्म एंड एज मैं पढ़ाई भी करता था, पढ़ाई में भी करते थे, पर उन्होंने देखा कि ये डांस ही करता रहता था, पढ़ाई के साथ बुक पकड़ी हिलने लग गया, बैठ एक जगह बैठ ना सके, तो फिर उन्होंने क्या किया, उन्होंने अकेडमी मुझे करवाई, उन्होंने कहा भाई अगर तूने ये सीखना है तो सीख, इस पे ध्यान भी दे और पढ़ाई भी कर फिलहाल तू, और अपनी प्लस टू के बाद इसके बारे सोच, बट साइड बाई साइड कि तू ये भी कर और वो भी कर, ठीक है। एंड उन्होंने काफ़ी मुझे सपोर्ट भी किया था, एंड जैसे मम्मा पापा इतना नहीं करते थे स्टार्टिंग में जितना मेरे दीदी करते थे, मेरे अब उनकी मैरिज हो गई है तो फिर भी अभी भी वो फ़ोन करते हैं कि कैसे चल रहा है कैसे जा रहा है। मैंने उनको ये बताया आई हैव अ सिंगल टारगेट दीदी, आई विल अचीव इट वन डे एंड आई विल बी सक्सेसफुल इन दैट लाइन। एंड और मेरी बड़ी सिस भी है, हम एक्चुअली हम सबको ही क्रेज़ है डांस का, बचपन से ही हम करते आ रहे हैं डांस। एंड जैसे कभी ऐसे मतलब हल्का सा गाना चला लिया उसके बाद ऐसे ही पागलपंती करने लग जाना, मस्ती कर लग जाना, ठीक है, हर एक को शौक है डांस का। हालांकि मेरे पापा को सिंगिंग का शौक है, बट यहाँ पे सबको डांस का शौक है एंड अभी चल ही रहे ऐसे, बाकी होप है काफ़ी सबको में से एंड मुझे लगता है मैं कर सकता हूँ एंड मैं करूँगा क्योंकि आई वॉन्ट गिव अप, आई विल गिव माई बेस्ट। हार्दिक शर्मा अपने माता पिता का इकलौता बेटा है। डांस के खेत्र में अपना कैरियर देख रहा हार्दिक शर्मा, dangerous.